Good morning, all of you. Now today's topic is process of electrification. In this process, we are going to charge materials. There are several processes by using which we can charge materials. Number one is by contact. If we touch two materials and they get charged, then the charging process is called charging by contact. And in this process, there are two processes. Number one is friction. If we rub a material surface to another material surface and the materials get charged, then the process is called charging by friction. अगर हम किसी एक material को दूसरे material के साथ रगड़ते हैं और रगड़ने के बाद उसमें वो charged हो जाते हैं दोनों सरफेस, तो इसको क्या बोलते हैं? चार्जिंग बाय फ्रिक्शन, घर्षण के द्वारा आवेशन. ऐसे ही बाय हीटिंग. नाउ बाय हीटिंग, इन दिस प्रोसेस वी हीट द ऑब्जेक्ट्स एंड दे गेट चार्ज्ड. इसमें क्या करते हैं, हम किसी भी मटेरियल को हीट कर देते हैं और हीट करने की वजह से वो क्या हो जाते हैं? चार्ज हो जाते हैं. ऐसे प्रोसेस को क्या बोलेंगे? चार्जिंग बाय हीटिंग. यहाँ पर देखिए नेक्स्ट है चार्जिंग बाय विदाउट कॉन्टैक्ट. It means we are not going to touch the materials. These materials does not touch each other, but they will get charged. And the process is called charging by induction. ऐसे process को क्या कहते हैं जिसमें materials एक दूसरे को touch ना करें लेकिन वो charge हो जाए, इसको क्या बोलते हैं? Charging by induction. In this process, we place a charged material nearby a material which is neutral. And when we place this charged material nearby to this neutral material, then at the surface near charged material, the charges get induced of opposite polarity. हमने आपको बताया है कि charges में क्या होता है, एक charge positive एक negative charge को क्या करता है? Attract करता है. अब यहाँ पर charges क्या होंगे? एक दूसरे को attract करेंगे, जिससे इस surface पे on this surface in front of the charged surface it will get induced and charges get induced. If this is positive charge, then the induced charge are negative. At the other surface, this positive charge rebel the positive charges in this material. Thus, the another side of the material is gets positively charged. If we earth this material, this positively charged will be earth. Then the material gets negatively charged. When we disconnect earthing, then the material get negatively charged, and the process, this process is called charging by induction. Next slide. Basic properties of electric charge. हम charges के बारे में पढ़ने जा रहे हैं. इसमें basic properties क्या हैं charges की? सबसे important charges की property क्या है कि they can repel each other and they can attract each other. ये हम पढ़ चुके हैं. चार्जेस रिपेल कब करेंगे? व्हेन दे आर ऑफ सेम टाइप. कोई भी अपने समान किसी दूसरे को क्या करता है? रिपेल करता है. हमेशा उनमें अंतर विरोध होता है. ऐसे ही यहां पर भी क्या होगा? सेम टाइप ऑफ चार्जेस रिपेल इच अदर. इट मींस इफ द चार्जेस आर पॉजिटिव पॉजिटिव और नेगेटिव नेगेटिव, देन दे विल रिपेल इच अदर. एंड द नेक्स्ट इज सेम टाइप ऑफ चार्जेस अट्रैक्ट इच अदर. It means there is a electrostatic force of attraction between opposite type of charges. If the charges are of opposite in nature, it means one is positive and one is negative, then they attract each other. Additivity of charges. Additivity of charges में बेटा हम ये समझ सकते हैं कि अगर कोई हमारे पास system है, whole system, then the charges have additive nature. It means the net charges of the system will be equal to the algebraic sum of all the charges, and this algebraic sum must be with proper sign. It means if you have several charges in the system, 1 coulomb, 2 coulomb, 3 coulomb, etc., then you add all these charges with sign. The example is given. If there is +1 coulomb, +2 coulomb, -3 coulomb, +4 coulomb, and -5 coulomb charge is present in a system,
देन द टोटल चार्ज, इसी को बेटा नेट चार्ज भी कहते हैं. नेट चार्ज ऑफ द सिस्टम इज प्लस वन कूलम विद साइन, प्लस टू कूलम विद साइन, माइनस प्लस माइनस थ्री कूलम विद साइन, प्लस प्लस फोर कूलम प्लस माइनस फाइव कूलम. दिस विल बी इक्वल टू माइनस वन कूलम. इट मीन्स द मटेरियल और द सिस्टम इज नेगेटिवली चार्ज. हाउ मच? माइनस वन कूलम. द नेट चार्ज ऑफ द सिस्टम इज माइनस वन कूलम एंड वी आर एडिंग ऑल द चार्जेस. द सिस्टम गिव्स द नेट चार्ज एज द एडिशन ऑफ ऑल द चार्जेस विद प्रॉपर साइन. चार्जेस आर कंजर्व. इट मीन्स वी कैन नॉट क्रिएट चार्जेस, कैन नॉट डिस्ट्रॉय चार्जेस. ओनली वी आर डूइंग दैट वी आर ट्रांसफरिंग ए चार्ज फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर बॉडी. वी आर ट्रांसफरिंग चार्ज फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर. इट मीन्स इफ देर इज अ सिस्टम विच इज आइसोलेटेड. आइसोलेटेड मीन्स आपका रूम है तो रूम घर से आइसोलेटेड है. रूम कनेक्टेड तो है दरवाजे के थ्रू, लेकिन दरवाजा जब हम बंद कर देते हैं तो कमरा क्या हो जाता है? आइसोलेट हो जाता है. उसमें कोई आ जा नहीं सकता. फिर जब हम दरवाजा खोलते हैं तभी कोई आ जा सकता है. तो उस कमरे में जब हमने दरवाजा बंद कर दिया तो जितने भी लोग हैं उतने ही रहेंगे, चाहे वो इस कोने में बैठे हो चाहे वो उस कोने में बैठे हो. टोटल नंबर ऑफ पीपल इन द रूम विल बी सेम ऑलवेज. ठीक है, ऐसे ही बेटा चार्जेस इज कंजर्व. इसका मतलब क्या है? कोई भी ऐसा सिस्टम जो आइसोलेट हो, इसको हिंदी में कहते हैं विलगित निकाय. मतलब अगर कोई ऐसा सिस्टम है जो अब अलग है, ठीक है, जैसे हाथ में पांच उंगलियां हैं, अब कहीं भी हाथ आप ले जाइए सब जगह में पांच ही उंगलियां हैं. ऐसा नहीं है कि आपने तीन उंगलियां दबा ली तो दो उंगलियां बची, ऐसा नहीं है. सारी जगह पर पांच ही उंगलियां. ऐसे ही किसी भी आइसोलेट सिस्टम में नंबर ऑफ चार्जेस क्या होता है, नेट चार्ज क्या होता है, हमेशा कंजर्व रहता है. ऐसा भले हो सकता है कि चार्जेस एक दूसरे पे ट्रांसफर हो जाए, लेकिन सिस्टम का टोटल चार्ज क्या होगा, नेट चार्ज क्या होगा, हमेशा कंजर्व हो जाएगा. एक बॉडी से दूसरे बॉडी पर केवल ट्रांसफर होगा. किसका? सिस्टम के अंदर जो बॉडीज है उनमें. क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज. क्वांटाइजेशन मीन्स आप चार्जेस को किस अमाउंट में मिनिमम भेज सकते हैं. तो आपने देखा कि एक इलेक्ट्रॉन ही है आपका जो मूव करता है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है? एक इलेक्ट्रॉन में जितना चार्ज है उसी चार्ज के बराबर आपको एलिमेंट्री चार्ज ई यहाँ पे लिखा हुआ है. ई देखिए, ये एलिमेंट्री चार्ज ई जो लिखा हुआ है, ये एलिमेंट्री चार्ज आपका क्या है? ई के बराबर, विच इज इक्वल टू 1.60 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलम. इसके बराबर. अब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों पे चार्जेस क्या है? प्रोटॉन पे प्लस ई है और न्यूट्रॉन पे क्या है, इलेक्ट्रॉन पे क्या है, माइनस ई है. तो दोनों पे चार्जेस पॉजिटिव और नेगेटिव हैं और ई के बराबर है. इट मींस दिस ई इज एलिमेंट्री चार्ज. इसी अमाउंट में ही आप चार्ज को ट्रांसफर कर सकते हैं, और क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर होता है इसलिए हम इसको नेगेटिव ई ही लेते हैं. अब अगर आपके पास कहीं से चार्ज निकल गया, इसका मतलब क्या हुआ, वो पॉजिटिव ही हो गया, और कहीं पर चार्ज आ गया तो वो नेगेटिव ही हो गया. और कितना हो गया? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर इंटू ई, क्योंकि चार्ज कितना ट्रांसफर हो रहा है, ई के बराबर. इसलिए अगर कोई बॉडी है तो उसके टोटल चार्ज को हम बता सकते हैं. वी विल टेल दैट द चार्ज ऑन द बॉडी ऑलवेज गिवन बाय क्यू इज इक्वल टू प्लस माइनस एन ई. एन क्या है? एन इज एन इंटीजर, पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो. ठीक है, एंड ई इज इक्वल टू 1.60 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलम. ई क्या है? एलिमेंट्री चार्ज. ठीक है, कूलम्स. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस के बारे में अभी तक हम बात कर रहे थे बार बार, कि एक चार्ज दूसरे चार्ज पे फोर्स लगाता है, एक चार्ज दूसरे चार्ज पे फोर्स लगाता है. और ये जो फोर्स है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, लेकिन हमने अभी तक इसके बारे में ये नहीं बताया कि इस फोर्स को कैसे निकाले. कूलम्स लॉ इस फोर्स को के बारे में बताता है कि इस फोर्स को हम कैसे पता करेंगे कि आखिर में ये कितने अमाउंट में है, मैग्नीट्यूड कैसे पता करेंगे. कूलम्स लॉ में दो फॉर्म है, एक है स्केलर फॉर्म और एक है वेक्टर. स्केलर्स और वेक्टर्स को आप 11th में पढ़ चुके हैं. स्केलर आर दोज क्वांटिटीज, दोज फिजिकल क्वांटिटीज व्हिच हैव ओनली मैग्नीट्यूड आर कॉल्ड स्केलर क्वांटिटीज. दोज क्वांटिटीज व्हिच हैव मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन एंड फॉलोज वेक्टर लॉज आर कॉल्ड वेक्टर क्वांटिटीज. आप ये कहेंगे कि क्यों कहा गया वेक्टर लॉज को फॉलो करती है,
क्योंकि करंट में भी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड होता है, लेकिन इट इज नॉट ए वेक्टर क्वांटिटी, क्योंकि वेक्टर लॉज को फॉलो नहीं करती। ये आप लोग अलेवेंथ में पढ़ चुके हैं, हम डिटेल में नहीं जाएंगे। हम कूलॉम लॉ के बारे में बात करेंगे। कूलॉम लॉ में बेटा सबसे पहली बात, यहाँ पे हम क्या निकाल रहे हैं, फोर्स। कौन सा फोर्स? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। कुछ चीजों को इन्होंने कंसीडर किया था। कूलॉम कंसीडर दैट द चार्जेस आर पॉइंट चार्जेस। ऐसे चार्जेस हैं, दे आर पॉइंट चार्जेस एंड दे आर सेपरेटेड फ्रॉम डिस्टेंस आर। आर डिस्टेंस इन दोनों चार्जेस के बीच में। तो इन्होंने फोर्स के बारे में पता किया कि आखिर में फोर्स क्या होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए, द फोर्स इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन टू पॉइंट चार्जेस। और इसमें एक चीज और कंसीडर की इन्होंने कि पॉइंट चार्जेस क्या स्टैटिक होंगे, तभी तो इलेक्ट्रोस्टैटिक की बात होगी। ठीक है, टू पॉइंट एंड स्टैटिक चार्जेस के लिए फोर्स की बात की गई। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन टू पॉइंट एंड स्टैटिक चार्जेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द टू चार्जेस, मैग्नीट्यूड ऑफ द चार्जेस, एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ सेपरेशन बिटवीन देम। अगर हम देखें तो क्या हो जाएगा, एफ इज प्रोपोर्शनल टू मॉड ऑफ क्यू वन इंटू क्यू टू एंड एफ इज प्रोपोर्शनल टू 1 by r square। और दोनों को हम जब मिलाते हैं तो क्या मिलेगा, f is equal to q1 q2 by r square। और जो हम proportionality के sign को remove करेंगे, then there must be equal and a constant, then f will be equal to k into q1 q2 by r square। This is the electrostatic force between charges q1 and q2, which are separated by a distance r from each other। In this k is equal to, k is found that it is equal to k is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught, which is equal to 9 into 10 to the power 9 newton meter square per coulomb square. Here epsilon naught is called permittivity of free space. Epsilon naught ko kya kehte hain, permittivity of free space. Free space kitna permit kar raha hai electric field, theek hai, kitna is force ko permit kar raha hai. This epsilon naught is equal to 8.85 into 10 to the power minus 12 coulomb square newton inverse meter inverse 2. ठीक है, इसको कहते हैं permittivity of free space, जैसा मैंने बताया। अब coulomb law को इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं हम, f is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square। इस फॉर्म में बेटा कहीं पर वेक्टर की बात नहीं की गई है, फिर वो कहीं पर वेक्टर शो नहीं किया गया, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड स्केलर फॉर्म। यहां पे केवल मैग्नीट्यूड की बात की जा रही है, आखिर में मैग्नीट्यूड कितना होगा फोर्स का, कौन से फोर्स का, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, स्केलर फॉर्म ऑफ कूलॉम्स लॉ। यहां पे हमने कहीं भी डायरेक्शन किया किसी चीज की बात अभी नहीं की है, केवल एक बात यहां पे कही जाती है कि ये जो फोर्स होगा वो हमेशा क्या होगा, इस q1 और q2 को जो लाइन मिलाती है, सपोज करिए ये q1 है और ये q2 है, इस लाइन को हम मिला रहे हैं इस लाइन से, देखिए लाइन से मिला रहे हैं, तो इस लाइन के अलांग ही फोर्स होगा, इस तरफ या इस तरफ, ठीक है, इसी लाइन के अलांग होगा, बस हम ये कहते हैं, लेकिन हम एग्जैक्ट डायरेक्शन को नहीं बता पा रहे हैं। इसलिए ये क्या है, यहाँ पे मैग्नीट्यूड के बारे में ही बात की जा रही है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, कूलॉम्स लॉ का स्केलर फॉर्म। दोनों फॉर्म्स में पूछा जाता है इसको, स्केलर फॉर्म बताइए या वेक्टर फॉर्म बताइए। अब हमने यहाँ पे एक चीज बताई थी आपको कि चार्ज की यूनिट क्या होती है, कूलॉम। तो कूलॉम की जो डेफिनेशन वो यहीं से निकली है बेटा, अगर हम कूलॉम लॉ में Q1 Q2 की वैल्यू 1 कूलॉम रख दें और R की वैल्यू 1 मीटर रखें तो फोर्स क्या हो जाएगा, 9 इंटू 10 टू द पावर 9 न्यूटन। यहां से कूलॉम के हम डेफिनेशन निकालते हैं, क्या है, 1 कूलॉम इज द चार्ज व्हेन प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ 1 मीटर फ्रॉम अनदर चार्ज ऑफ सेम मैग्नीट्यूड इन वैक्यूम। कहां पे, वैक्यूम में एक्सपीरियंस एन इलेक्ट्रिक फोर्स ऑफ रिपल्सन ऑफ मैग्नीट्यूड 9 इंटू 10 टू द पावर 9 न्यूटन। और ये कूलॉम जो होता है बेटा वो बहुत ही बड़ी यूनिट है, इसलिए हम माइक्रो कूलॉम मिली कूलॉम इन सब चीजों का यूज करते हैं यूनिट्स का। और मिली कूलॉम कितना होगा, 1 कूलॉम और मिनी कूलॉम, मिली कूलॉम में क्या रिलेशन है, 1 मिली कूलॉम इज इक्वल टू 10 टू द पावर माइनस 3 कूलॉम एंड 1 माइक्रो कूलॉम इज इक्वल टू 10 टू द पावर माइनस 6 कूलॉम।
ठीक है। अब इस पूरे जो इस स्लाइड में आपको कूलॉम्स ला बताया गया वो क्या है, स्केलर फॉर्म में है, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है, क्योंकि यहाँ पे केवल मैग्नीट्यूड की बात की जा रही है, केवल यहाँ पे मैग्नीट्यूड की बात की जा रही है, यहाँ पे हम डायरेक्शन की बात नहीं करते हैं। नेक्स्ट जब हम इसको पढ़ेंगे तो हम डायरेक्शन की बात करेंगे और इसको क्या बोलेंगे, स्केलर। ठीक है, यहाँ पे देखिए असाइनमेंट टू, असाइनमेंट टू में आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं और यहाँ पे एनसीईआरटी के कुछ एग्जाम्पल के बारे में बात की गई, इसको आपको करना है। ठीक, कैलकुलेट द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन वन कूलम्ब चार्ज, स्पेक्ट्रोस्कोप लीव्स, ये सब आप खुद से करेंगे। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।